मीठा आम कभी कच्चा नहीं होता, मीठा आम कभी कच्चा नहीं होता, और ये बाबू सोना वाला प्यार कभी सच्चा नहीं होता। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, बीवी नहीं, क्योंकि बीवी पढ़ाओगे तो एसटीएम वाले पति की तरह बीवी गवाओगे भी, क्योंकि पति जब कमाता है तो अपनी पत्नी की सारी जरूरतें पूरी करने की सोचता है, लेकिन एक पत्नी कमाती है तो उसे पति की ही जरूरत नहीं होती। यही है आज की सच्चाई। बड़ा मुश्किल होवे दिन रात दिन। वो हाय भी बोलेगी, वो बाय भी बोलेगी। वो लड़की है साहब, उसका दिमाग खराब हुआ तो भाई भी बोलेगी।